सिरप से मौत मामले में बड़ी जानकारी सामने आ रही है। जहरीली दवा से 19वीं मौत हुई है। तामिया की मासूम बच्ची ने दम तोड़ दिया है। नागपुर में इलाज के दौरान बच्ची की मौत हो गई है। डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ही ये दवा लिखी थी। 1.5 साल की मासूम बच्ची की मौत हुई है। तो देखिए, कफ सिरप से मौत मामले में अब एक और बड़ी जानकारी, एक और बड़ी खबर सामने आ रही है। जहरीली दवा से 19वीं मौत हुई है। इससे पहले 18 बच्चों की मौत हो चुकी है और अब 19वीं मौत भी हो गई है। तामिया की मासूम बच्ची ने दम तोड़ दिया है। नागपुर में इलाज के दौरान बच्ची की मौत हुई है। डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ही ये दवा लिखी थी। फिलहाल उन्हें निलंबित किया गया है और रिमांड पर भी भेज दिया गया है। 1.5 साल की मासूम बच्ची की नागपुर में इलाज के दौरान मौत हो गई है। तो देखिए, कफ सिरप जो कि बच्चों के लिए काल बन चुका है और ये जहरीले कफ सिरप को पीने से 18 बच्चों की मौत हो चुकी थी, लेकिन अब 19वीं मौत भी हुई है। तामिया की मासूम बच्ची ने दम तोड़ दिया है। नागपुर में बच्ची का इलाज चल रहा था और इस दौरान बच्ची ने दम तोड़ दिया है। डॉक्टर प्रवीण सोनी ने ही ये दवा लिखी थी। आपको बता दें कि कुल 8 बच्चे नागपुर में भर्ती थे, जिनमें से 1 की मौत हो चुकी है और 7 बच्चे अभी भी इलाजरत हैं और 19 बच्चों की मौत हो चुकी है। तो कोड्रिफ कफ सिरप को पीने से 19 बच्चों की मौत हो गई। अब तक मौत का जो आंकड़ा है वो एक बार फिर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। 18 से अब 19 बच्चे हो चुके हैं जिनकी जान इस जहरीली दवा ने ले ली है। और इस खबर पर अधिक अपडेट के साथ हमारे सहयोगी मुकेश तिवारी जुड़ गए हैं। मुकेश, जानकारी दीजिएगा, बच्ची को लेकर क्या जानकारी मिल रही है और परिजनों का क्या कुछ कहना? जी प्रतीक, मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये तामिया के जूनावानी गांव की बच्ची है। नवीन डेरिया की बेटी है। 1.5 वर्ष की मासूम बच्ची है, जिसका प्रवीण सोनी ने 10 दिन पहले इलाज किया था। 10 से 12 दिन पहले इलाज किया था। तो उसको यही कफ सिरप दिया गया था, जिसकी वजह से इसकी हालत बिगड़ी थी और उसको नागपुर में एडमिट किया गया था। लगभग 10 से 12 दिन बच्ची का इलाज नागपुर में हुआ। उसके बाद इस बच्ची ने कल देर रात में नागपुर में दम तोड़ दिया। कहीं ना कहीं अब आंकड़ा जो है 19 हो गया है। छिंदवाड़ा में जिले में 16 मौतें हो चुकी है। बैतूल और फांडूना मिला के अब 19 मौतों किडनी फेल होने से हुई है। बताया ये जा रहा है कि अभी भी 7 बच्चे जो है नागपुर में एडमिट है, क्रिटिकल स्थिति में है, वेंटिलेटर पे है। कहीं ना कहीं आंकड़े और बढ़ने की संभावना जताई जा रही है। बिल्कुल बिल्कुल, देखिए, कार्रवाई तो हो रही है लेकिन आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं। जो बच्चे वहां पर एडमिट हैं उनको लेकर और क्या अपडेट सामने आ रही है? कितने दिनों से ये बच्चे वहां पर भर्ती है मुकेश? जी प्रतीक, मैं बता चाहूँगा ये बच्चे कम से कम 10-12 दिन से वहीं पर एडमिट है। अलग अलग अस्पतालों में है, प्राइवेट अस्पतालों में, कुछ सरकारी अस्पताल जो मेडिकल कॉलेज है वहाँ का नागपुर का, वहाँ पर एडमिट है। सबकी अलग अलग एडमिट है चूंकि। और बात जानकर ये है कि सब ये वेंटिलेटर पे है, क्रिटिकल है जी। इनकी हालत बड़ी नाजुक बनी हुई है। तो कभी भी कुछ भी हादसा बच्चे हो सकता है, क्योंकि वेंटिलेटर पे है। कभी भी इन बच्ची के साथ घटना घट सकती है, क्योंकि आंकड़े फिर बढ़ने की संभावना बताई जा रही है। मुकेश, सरकार की तरफ से ये भी कहा गया है कि जो बच्चे इलाजरत हैं उन्हें सरकार की तरफ से भी मदद की जाएगी। तो क्या कुछ मदद वहां तक पहुंच पा रही है? जी, मैं आपको बताना चाहूंगा कि सरकार की तरफ से जो मदद की, इलाज कराने की बात की गई थी, जिला प्रशासन ने 3 सदस्यीय टीम बनाई है जो नागपुर गई हुई थी रविवार के दिन। और रविवार को वहाँ से उन्होंने अलग अलग जो अस्पतालों में बच्चे एडमिट है उनका डाटा लेके आया है। उनको क्या खर्च उपचार के लिए आ रहा है उसका वो इंतजाम करने की बात कही गई है। जी बिल्कुल मुकेश, तो आप नजर बना कर रखिएगा क्योंकि 19 बच्चों की मौत हो चुकी है। 7 बच्चे अभी बताए जा रहे हैं जो नागपुर में भर्ती हैं। मौत का आंकड़ा बढ़ भी सकता है क्योंकि बच्चों की जो हालत है वो बहुत ही नाजुक बताई जा रही है। फिलहाल बहुत शुक्रिया मुकेश तमाम अपडेट के लिए।